एक घर में एक नन्ही सफेद बिल्ली रहती थी। नाम था मिट्टू। उसी घर में एक छोटा सा चूहा रहता था। नाम था चीकू। दोनों रोज एक दूसरे को देखकर भागते थे। एक दिन मिट्टू फिसलकर गिर गई। चीकू डरते डरते उसके पास आया और बोला, तुम ठीक हो? मिट्टू मुस्कुराई। उसी दिन से दोनों दोस्त बन गए। मिट्टू दूध पीती और चीकू उसके साथ बिस्किट खाता। घर में सब हैरान थे कि दुश्मन दोस्त कैसे बन गए। कहानी सिखाती है, प्यार से हर दुश्मनी मिट सकती है।